नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल संदीप चौहान में स्वागत है। बच्चों सीरियस हो जाओ भाई, इलेक्शन हो रहे हैं, यूपी ASIT टाइपिंग में लग जाओ और टाइपिंग जल्दी हो जाएगी भाई। प्रोसेस बहुत तेज चल रहा है। अब तो मैं आपको बता दूं किस प्रकार इंग्लिश मैटर आएगा भाई। ASI वाले बच्चों टाइपिंग के प्रति जागरूक हो जाओ और बहुत जल्दी प्रोसेस होएगा और अपनी टाइपिंग पर ध्यान दो। मैं आपके लिए ले आया हूँ 600 वर्ड का इंग्लिश का पैराग्राफ, इंग्लिश का पैसेज लेकर आया हूँ और इस पर प्रैक्टिस करो और मुझे बताइए आपकी टाइपिंग स्पीड क्या आ रही है। तो एक बार प्रोसेस सुन लीजिए और आपको जो मैटर है, पैसेज है, वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कुछ देर में। उससे पहले एक बार प्रोसेस सुन लीजिए। तो आइए सबसे पहले हम जो चलते हैं वो चलते हैं गूगल पे। गूगल पे हमें जो लिखना है वो लिखना है हिंदी टाइपिंग इन्फो और इससे एंटर दबा देना है। उसके बाद हमें आना है टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट पे लिखा हुआ है भाई इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। भाई इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट क्लिक करना है और उसके बाद हमें आना है ये इस प्रकार विंडो खुलता आईडी और आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पर जो टाइम है, टाइम में 15 मिनट कर देना है और जो मैंने आपको मैटर देने वाला हूँ जो पैराग्राफ, उस पर अपलोड पर क्लिक कीजिए। अपलोड का ऑप्शन आया है और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू। देख लीजिए इस प्रकार कुछ विंडो खुलता आईडी संदीप चौहान स्पेशल प्रिपरेशन टाइपिंग टेस्ट UPSI 600 वर्ड का। भाई 600 वर्ड का है और आप मुझे बताइए आपकी कितनी टाइपिंग आ रही है। भाई मैं अपनी टाइपिंग दिखा दूँ तो थोड़ा सा ये जो पैसेज था थोड़ा हार्ड था। देख लीजिए हमारी जो टाइपिंग आई है वो डोस स्पीड आई है 52 की और जो नेट स्पीड आई है वो आई है 48 की। अच्छा, मैंने 11 मिनट 25 सेकंड में टाइप कर दिया पूरा मैटर 600 वर्ड और जो एक्यूरेसी आई है वो आई है 53 की। तो मैं आपसे पूछना चाहिए हूँ आपकी कितनी स्पीड आ रही है और कमेंट बॉक्स में अपना स्पीड जरूर लिखें। भाई आपकी स्पीड इसी प्रकार आपको इस प्रकार फीलिंग होनी चाहिए कि हम कंपटीशन में बैठे हैं भाई। इसलिए मैं आपको डेली एक पैसेज डाल देता हूँ। कल मैंने हिंदी वाला पैसेज डाला था, आज इंग्लिश का डाला है। तो इसी प्रकार हमारी जो पूरा भरसक प्रयास है आपकी टाइपिंग के लिए, मेहनत करो और मैं आपके साथ हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।